तो दोस्तों, ये आज सुबह का नज़ारा है। यहाँ केन्या में आज किसी ने इन कौवों को खाना डाला हुआ था और ये कौवे जो बहुत अनोखे लगे मुझे, बड़े चाव से खा रहे हैं और ऊपर से चील इन पर अपनी नज़र बनाए हुए हैं और कौवे अपने खाने का लुत्फ़ लेते हुए बेपरवाह की तरह चील को इग्नोर करते हुए बस अपने खाने पे फोकस। प्लीज़ सब्सक्राइब।